तो हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। एंड आज हम लोग सीखने वाले हैं कि कैसे हम अपनी मोबाइल की नोटिफिकेशन साउंड को मैनेज कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, अगर आपके मोबाइल में नोटिफिकेशन जैसे कि फेसबुक हैं, व्हाट्सएप हैं, इन सभी चीज़ों का जब भी नोटिफिकेशन आता है तो आपके मोबाइल में कुछ भी नोटिफिकेशन साउंड नहीं आ रहा है, तो उस प्रॉब्लम को हम कैसे ठीक कर सकते हैं यही आज हम लोग सीखने वाले हैं। सो फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करिएगा और कमेंट करके बताइएगा कि वीडियो कैसा लगा। सो फ्रेंड्स, चलते हैं और हम अपने सेटिंग की ओर देखते हैं कि कैसे हम अपने इस प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम अपने मोबाइल की सेटिंग में आ जाएंगे और उसके बाद हमको थोड़ा सा इसको नीचे की ओर स्क्रॉल करना होगा। उसके बाद यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा होगा साउंड एंड वाइब्रेशन, इसमें हम चले आएंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा होगा नोटिफिकेशन, यहाँ पर वॉल्यूम वाले चार्ट में यहाँ पर सबसे फर्स्ट में मीडिया, उसके बाद रिंगटोन, उसके बाद है नोटिफिकेशन। यहाँ फ्रेंड यहाँ पर आप देख सकते हैं ये एकदम बिल्कुल ही यहाँ पर 0 हुआ है, तो इसी को आपको इधर कर लेना है, बढ़ा लेना है। और उसके बाद आपको पता आपके मोबाइल में जब भी नोटिफिकेशन आएगा नोटिफिकेशन साउंड आपको सुनाई देगा, तो आपको पता चल जाएगा कि हाँ आपके मोबाइल में नोटिफिकेशन अभी आया हुआ है। देख सकते हैं ये बज रहा है, इसी को आपको बढ़ा करके रखना है और आपका जो मोबाइल का जो ये प्रॉब्लम था इसी से अब ठीक हो जाएगा। सो फ्रेंड्स, वीडियो अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा और बताइएगा कि वीडियो आपको कैसा लगा। सो फ्रेंड्स, वीडियो को अब यहीं तक रखते हैं और वीडियो अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करिएगा और कमेंट करिएगा और बताइएगा कि वीडियो कैसा लगा। एंड आप अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। थैंक यू।